हे एवरीवन, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। मैं हूं रवि। आज हमारे पास एक आया है वेस्ट्रॉय 40 जो कि डेल का होने वाला है। और इसमें क्या प्रॉब्लम है, इसमें बीप आ रही है। जैसे कि आप देखोगे कुछ टाइम में, तो चार्जिंग मैंने लगाया और इसमें बीप आता है 5 टाइम। तो ऐसा इसमें बीप आ रहा है। तो इसको चलिए देखिए कैसे सॉल्व किया जाता है, क्या इशू रहता है। तो फाइनली हम लोग धीरे धीरे लैपटॉप को ओपन कर लेते हैं वीडियो फास्ट करके। और लैपटॉप को आराम से ओपन करना है, कोई भी स्क्रू आगे पीछे जल्दबाजी नहीं तो इससे आपका जो लैपटॉप है उस पर बॉडी पे इफ़ेक्ट जा सकता है। अगर आपका नहीं खुल रहा है तो ज़रूर कोई पेच लगा हुआ है या कुछ जाम है। जल्दबाजी उससे ना करे, यानी कि अपने ताकत का प्रयोग ना करे, आराम से। तो मैंने कीबोर्ड वोर्ड सब कुछ धीरे धीरे सब निकाल लेता हूँ। तो आप वीडियो का एंजॉय करो और इससे आपको नॉलेज मिले, मैं यही चाहता हूँ। इसलिए मैंने फास्ट वीडियो कर दी है और आप आराम से वीडियो देखो, आपका डाउट ताकि क्लियर हो जाए। क्लास की बात, लैपटॉप मिले यहाँ दिल से साफ, गेमिंग एडिटिंग सबका हल, टेक्निकल किंग्स दे हर दिल को कल, कीमत में कमी क्वालिटी में नहीं, हर मशीन यहाँ जैसे नहीं, फोन घुमाओ मौका न गमाओ, मेरी हासी फोएस तो बचफ पे अब तो आओ, कीमत में कमी क्वालिटी में नहीं, हर मशीन यहाँ जैसे नहीं, Fama kuma, laka nagawa, heri force to batches to pay up to आओ। तो फाइनली गाइस, जैसा कि आप देख रहे हो, ये आपके सामने लैपटॉप ओपन हो चुका है। और इस लैपटॉप में कॉमनली ये इशू आता है कि आपका जो सिमोस बैटरी रहता है उससे। तो अब हम चेक करेंगे, अगर चालू होगा तो ठीक है, बीप की आवाज़ नहीं आती, नहीं तो बोर्ड चेक किया जाएगा। तो पहले हम लोग इसकी ढक्कन को लगा लेते हैं ताकि पावर बटन प्रेस हो। ऐसे शॉर्ट करके भी करा सकते हैं, पर आपके लिए मैंने ढक्कन लगा दिया। अगर नहीं चालू हुआ तो दोबारा हम लोगों को मेहनत करना होगा, यानी कि ढक्कन निकाल के। तो पहले हम लोग चेक कर लेते हैं कि इसमें बीप की आवाज़ आती है या नहीं। तो अब मैं लगा देता हूँ इसमें चार्जर और देखते हैं बीप की आवाज़ आती है। प्याओ प्याओ प्याओ, ये मेरे मुंह की आवाज़ है, उसकी नहीं। तो पावर बटन प्रेस ऑन। ओ भाई ठीक है। तो फाइनली हम लोगों का लैपटॉप ऑन हो चुका है। हार्ड डिस्क कुछ लगी हुई नहीं है, इसलिए कुछ शो नहीं हो रहा है। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दो, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर दो। तो चलिए इसको फटाफट पैक किया जाता है जैसे खोले थे, क्योंकि अब बीप की आवाज़ आ नहीं रही है। अब जितना हो सके उतना जल्दी पैक कर दो। पैक करने के बाद हम लोग इसको वापस से चेक करेंगे एक बार और। ऑफिस का काम हो या क्लास की बात, लैपटॉप मिले या दिल से साफ, गेमिंग एडिटिंग सबका हल, टेक्निकल किंग्स दे हर दिल को कल, कीमत में कमी क्वालिटी में नहीं, हर मशीन यहाँ जैसे नहीं, फोन घुमाओ मौका ना गवाओ, एडिट फोर्स सुफरेस तू बचस तू पे अब तो आओ। एक्शन पैदा से निकला है नाम, लाओ भरोसा पाओ आराम, एक्शन पैदा से निकला है नाम। तो गाइज यार, जैसा कि आप देख रहे हो, फाइनली लैपटॉप पैक हो चुका है। अब इसको ऑन करते हैं। चार्जर लगाने के बाद चार्जिंग पर लग चुका है ऑन। तो इसमें कोई बीप की साउंड नहीं आ रही है। लैपटॉप फर्स्ट क्लास ऑन हो चुका है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक तो करना ही है, और नए हो चैनल पे तो सब्सक्राइब तो करना ही है। तो चलते हैं, मिलते हैं अगले दिन अगले वीडियो के साथ। तब के लिए लव यू, टेक केयर, बाय बाय गाइज।